Now there is the cell chapter which we have already started, and we have discussed the prokaryotic cell and its structures, the categories of the prokaryotic cell, that is the which are classified on the basis of the staining technique, that are the gram positive and gram negative bacteria, and that which are classified according to their names, which are given according to their shapes. Okay, classified as well as naming is done according to the shape, that is in the form of the coccus, bacillus, rhizome, sab kuch kar chuke hain. Okay. Coming to the next is, that is the ribosomes and the inclusion bodies in the case of the prokaryotic cell only. The ribosomes and the inclusion bodies, that requires the special concern here in this structure, that is of the prokaryotic or bacterial cell. Actually, we say that the membrane-bound cell organelles are absent in the case of the prokaryotic cells, right? And we read ribosomes as one of the cell organelle in the case of the eukaryotic cells. In your 9th also, you have studied this chapter of the cell. So, वहाँ पे भी अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी हमने यही पढ़ा कि ribosome जो है वो animal cell, plant cell सब में पाए जाते हैं. But along with it, these ribosomes are also found in the prokaryotic cell. हम एक तरफ कह रहे हैं कि membrane-bound cell organelles absent है. Cell organelle is absent. दूसरी तरफ हम कह रहे हैं कि ribosome present है. It is only because ribosomes, the subunits of this which makes up the structure, that are not membrane bound. है यहाँ पे है क्या कि दो तरह के ribosomes, यानी 70S ribosomes जो हैं, ये पाए जाते हैं prokaryotic cells के अंदर, prokaryotic organisms के अंदर. 80S ribosomes जो हैं, these are found or these are formed within the cells of the eukaryotes. ठीक है, अब यहाँ 70S और 80S हैं क्या? What is this S first of all? What is 70 and 80S made up of? Right? The 70S and 80S, what is this? These are the two types of the ribosomes which are found. One in prokaryotes and other in eukaryotes. The eukaryotes also have 70S, but only inside certain organelles. ये जब हम eukaryotic पढ़ेंगे तब बताएंगे. पर फिलहाल हम लोग पढ़ रहे हैं prokaryotic cell. So this is 70S. We are not concerned with the 80S here yet. 70S. Actually, what is S is the Swedberg's unit. We call it as Swedberg's unit. जैसे आपका एक वेट का यूनिट होता है, केजी, ग्राम्स, किलोग्राम्स, है ना, मिलीग्राम्स, या लेंथ का होता है, दैट इज सेंटीमीटर, मिलीमीटर, मीटर्स, कुछ भी, है ना. सो दिस इज स्वेडबर्ग्स यूनिट विच इज दैट फॉर द राइबोसोम्स. क्लियर? दिस इज ऑल्सो टर्म्ड एज द सेडिमेंटेशन कॉफिशियंट. वी ऑल्सो कॉल इट एज सेडिमेंटेशन कॉफिशियंट. द सेडिमेंटेशन कॉफिशियंट that gives it the name, that is sedimentation. कैसे बने ये 70S वाले? Actually सिर्फ एक 70S तरह का नहीं है हमारे पास ribosome जो होता है. Ribosomes बहुत तरह के हैं. 5S है, then 13S है, 15S है, फिर उसके बाद 16S है, 23S है, 28S है, 28S is there, 30S is there, then 30, 40, 50, 60 आ गए. ठीक है, 30, 40, 50, 60, that which makes up 70 and 80. ठीक है, अब यहाँ पे ये क्या हुआ, इतनी सारी तरह के राइबोसोम्स. ठीक है, 70 वाले मैंने बोले प्रोकैरियोट्स में है, 80S यूकैरियोट्स में है, पर ये बने कैसे हैं? 70S वाले बने जब 30S और 50S वाले ज्वाइन करो. ठीक है, मतलब ये दोनों ने इकट्ठे होके एक यूनिट बनाया, दैट वाज कॉल्ड एज 70S. अब ऐसे ही 30 वाला भी किसी से बना होगा छोटों से, 50 वाला भी किसी से बना होगा छोटे वालों से, है ना. 80S जो होता है, दैट इज मेड बाय 40 एंड 60. नाउ यू विल सम अप एंड से, मैम 40 प्लस 60 इज 100, 30 प्लस 50 इज 80, बट व्हाई आर यू राइटिंग दिस? दिस इज नॉट समिंग अप. ओके, इसको ऐड करके नहीं हम बना रहे, ये सब यूनिट्स हैं, ये स्ट्रक्चर हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स में जैसे फाइंड हुए. ठीक है, तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स में जब 30-50 ऐड हो गया तो वो बना 70. तो दिस इज 70S राइबोसोम विच इज फाउंड इन द प्रोकैरियोट्स. Now all these were given the names based upon the sedimentation. How it was done? मतलब जब ये बना, ये खैर आपको नहीं पता, मतलब आपको लिखना नहीं है कहीं पे. Just for your understanding, these test tubes were filled with the ribosomes and they were centrifuged at very high speeds. ठीक है, जब ये starting में जब पता चला था ribosomes के बारे में, हर अलग अलग तरह का बड़ा छोटा ribosome जो है वो डाल दिया और इसकी centrifugation करवा दी.
उसके बाद क्या देखा, बिकॉज ऑफ दिस सेडिमेंटेशन, सेडिमेंटेशन क्या होता है, सेटलिंग, है ना, सेटल डाउन, राइट, जो हैवीएस्ट होंगे वो सबसे नीचे सेटल डाउन करेंगे, जो लाइटेस्ट होंगे वो सबसे ऊपर सेटल डाउन करेंगे. तो जब उन्होंने देखा देयर वॉज अ बैंड विच वॉज क्रिएटेड एट द लास्ट, देन अ सेकेंड लास्ट, फिर उसके बाद ये नीचे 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 ये और आते गए, करते करते हमारे पास ये बहुत सारे बैंड्स बन गए राइबोसोम्स के. कैसे बैंड्स बने, जो सबसे लास्ट था वो 80S था, देन फाउंड दे नेम्ड 70S, ठीक है, देन दे फाउंड जितने भी उन्होंने बैंड्स मिले 60, 50, 40, इस तरह से उन्होंने नाम दे दिए, 30, 20, इस तरह 20 नहीं है, 28 है, 23 है, ठीक है. तो ऐसे ऐसे उन्होंने नाम दे दिए. पर जब उन्होंने देखा कि ये क्या ये सारे इतनी सारी तरह के अलग अलग राइबोसोम्स थे, नो, राइबोसोम्स जो थे वो सिर्फ ये वाले छोटे वाले थे, ये वाले, ठीक है, आगे इनकी भी क्लम्सिंग होनी शुरू हो गई, मेकिंग दीज यूनिट्स, और ज्यादा क्लम्स अप हो गए, मेकिंग दीज यूनिट्स. समझ आ गया. तो जब उन्होंने 70S वाले में से राइबोसोम निकाल के देखा होगा, तो दे फाउंड आउट दैट दिस कंप्राइजेस ऑफ 30 and 40S यूनिट्स. वही वाली यूनिट जो 30 और 40 के बैंड पे है, वो दोनों इकट्ठी होगी तो 70 बना रही है, है ना, ऐसा स्ट्रक्चर मिला. जब ये मिला, जब राइबोसोम्स मिले, तो इस तरह से हमारे पास आइडेंटिफाई हुए डिफरेंट राइबोसोम्स, ऑल विद देयर डिफरेंट सेडिमेंटेशन पॉइंट्स. फाइन, ठीक है, क्लियर. तो अब इसके बाद वहां पे उस एस को साथ ही अटैच कर दिया, बिकॉज इट इज इट्स सेडिमेंटेशन कॉफिशियंट, मींस कहां पे जाके ये सेडिमेंट करता है जब इसको सेंट्रीफ्यूज करवाया जाए, ठीक है. वहां से ये पता चला कि 70S राइबोसोम कैसे बना है, दो सब यूनिट्स का बना है, दिस इज अ स्मॉलर सब यूनिट एंड अ लार्जर सब यूनिट लाइक दिस, अ लार्जर सब यूनिट, स्मॉलर इज हैविंग 30S, लार्जर इज हैविंग 50S, अ टुगेदर फॉर्म्ड स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज 70S राइबोसोम. But herein, the smaller and the larger, they are not packed in a common membrane, है ना? That is why this is the one organelle which is found in the prokaryotes. Got it? They do not have the common membrane. ठीक है, समझ आया? अब ये सारे के सारे जब इसमें पाए जाते हैं prokaryotes में, तो ये सारी units जो हैं, ये इकट्ठी chains बना के हमें दिखती हैं, ज्यादातर जो हैं वो chains में दिखती हैं. No doubt the chains are also seen in the eukaryotes. Eukaryotes में chains भी होती है, scattered भी होते हैं, पर यहाँ पे ये polysome की तरह ही ज्यादातर मिलते हैं हमें. Most of them are found in this form. So जब इसके ऊपर units arranged हैं, अब actually क्या है, ये इस तरह से ribosome है, ये smaller sub unit है, और नीचे उसके ये वाला larger sub unit है ऐसा, और बीच में से run कर रही है mRNA chain. जो mRNA chain है, that actually If this is the unit ना, ये राइबोसोम है, तो इसमें से ये रन करती है, रन मीन्स इट पासेस आउट, ठीक है, देयर बाय डीकोडिंग द प्रोटीन फॉर्मेशन, ठीक है, मतलब ये अपने आप की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने आती है एमआरएनए चेन, ताकि जो ये राइबोसोम्स है ये प्रोटीन्स बना सके. समझ आया कुछ? ठीक है, सो दिस एमआरएनए दैट रन्स आउट फ्रॉम द ग्रूव्स, ग्रूव इज दैट ये छोटा सा जो गैप, ठीक है, ये जो छोटा सा गैप बना ना बीच में, इसके बीच में से रन आउट करेगी, मूव इन करेगी, ठीक है, इस तरह से पास करेगी उस राइबोसोम की ग्रुप से, क्योंकि ग्रुप के अंदर ये पूरा प्रोसेस है, आप 12th में पढ़ेंगे, दैट इज अ होल प्रोसेस, अ वेरी इंटरेस्टिंग प्रोसेस रादर दैट ऑफ ट्रांसलेशन. तो दिस इज हाउ इट प्रोड्यूसेस द, हाउ इट सिंथेसाइजेस द प्रोटीन्स, दैट इज बाय द रीडिंग ऑफ द mRNA. बट हाउ इट इज रेड, अभी के लिए आप सिंपल इतना याद रख सकते हैं, दैट इज mRNA पासिस आउट फ्रॉम द ग्रुप्स एंड हेंस द The reading of this mRNA is done and the proteins are formed. Got it? And clear? So this was the study of the ribosomes in prokaryotes. 70S, 70S made up of smaller and larger subunits, 30S and 50S. Clear? mRNA chain. M is small, RNA capital. M is messenger, RNA. RNA pata hai na, ribonucleic acid, theek hai? एंड एम इज मैसेंजर, मैसेंजर किसका, डीएनए का, ठीक है, डीएनए से ये इंफॉर्मेशन उठा के लेके आया है और जाके दे देगा राइबोसोम्स को, कि डीएनए ने बोला ये वाली प्रोटीन से ही आर्गन है, है ना, क्योंकि डीएनए के ऊपर ही हमारी जीन्स की कोडिंग है ना, तो जीन्स की कोडिंग जहाँ पे डीएनए के ऊपर जैसी दी हुई है, वैसी ही प्रोटीन कोडिंग जो है, मतलब प्रोटीन जो है वो बन जाएंगी, सिंथेसाइज हो जाएंगी, ठीक है. हाँ जी, गॉट इट, राइट, एनी कन्फ्यूजन टू एनी वन, ऑनलाइन स्टूडेंट्स?
any doubt in this? So these are the cell organelles which are found in the prokaryotes. Got it? Now coming to the second are the inclusion bodies. Inclusion bodies kya hai? These are the bodies which are included extra, that is the other, you can say, separate parts of the prokaryotes, prokaryotic cell, that which store the food, that is the reserved stored materials or the food materials which do not have the membrane of itself. Again, theek hai, they are packed and they are collectively called as the inclusion bodies. Theek hai, inclusion bodies kya hai? Jo cytoplasm mein included hai as extra, but they are not the part of it. मतलब ये कंज्यूम हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी, वहां पे परसिस्टेंट नहीं रहेंगी, जैसे राइबोसोम है, जैसे डीएनए है, न्यूक्लियोइड स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है? तो ये वहां पे हमेशा के लिए नहीं रहेंगी, ये हैं कंजम्पशन के लिए, स्टोर्ड रिजर्व फूड मटेरियल आप कह सकते हैं, या रिजर्व मटीरियल इसके अंदर रहता है. द मटीरियल इज रिजर्व्ड इन दिस पर्टिकुलर बॉडीज एंड दे आर कॉल्ड एज इंक्लूजन बॉडीज. क्लियर? राइट. They can be in the form of the granules or the fat molecules वगैरह जो आप लोगों ने पढ़े हैं. ग्लाइकोजन के जैसे मॉलिक्यूल्स आपने पढ़े, इसमें बनाए थे ना हमने डायग्राम में, ग्लाइकोजन मॉलिक्यूल्स आ देयर, फैट ग्लोब्यूल्स, साइनोफाइसियन ग्रैन्यूल्स आ देयर. तो ये सारी चीजें एज एन रिजर्व फूड मटीरियल इसके अंदर प्रेजेंट होगी. ठीक है, देयर आर इन अदर साइनोफाइसियन ग्रैन्यूल्स. ग्रैन्यूल्स जैसे आपने सिंपल फैट मॉलिक्यूल्स, लिपिड ग्रैन्यूल्स किए थे, ग्लोब्यूल्स, वैसी सारी चीजें अलोंग विद द ग्लाइकोजन, साइनोफाइसी, ये सारी मेंबर्स ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट है इसके अंदर एज इन द फॉर्म ऑफ द इंक्लूजन बॉडी. इवन द वैक्यूल्स लाइक दैट ऑफ द गैस वैक्यूल्स, गैस वैक्यूल्स भी बने और खत्म हो गए, है ना, बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द एयर इन द साइटोप्लाज्म, मूविंग ऑफ द साइटोप्लाज्म दैट क्रिएट्स अ ट्रैपिंग ऑफ द एयर एट प्लेसेस. ठीक है, बट दैट एयर कंटेनिंग इज नॉट एन ऑर्गेनेल, दिस इज नॉट हैविंग अ मेम्ब्रेन अराउंड और ऐसा कुछ मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर और बीच में ऐसा एयर पैक्ड हो, ऐसा नहीं है. ठीक है, वो सिर्फ एक बबल सा बना और खत्म हो गया बिकॉज ऑफ द मूवमेंट ऑफ द साइटोप्लाज्म. गॉट इट? राइट. सो दीज आर ऑल द इंक्लूजन बॉडीज विच आर देयर इन द प्रोकैरियोटिक सेल. सो दिस इज द एंड ऑफ द प्रोकैरियोटिक सेल टॉपिक. एनीथिंग इफ यू वॉन्ट टू आस्क, एनी कंफ्यूजन? हाँ, इसमें होती है साइटोप्लाज्म मूवमेंट करेगा ना. वैक्यूल क्या होता है? खाली जगह. गैस फिल्ड मींस एयर फिल्ड कैविटीज. ठीक है, अब यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस भी तो हो रहा है थ्रू द रेस्पिरेटरी पिगमेंट्स. हमने मार्क किए थे ना सेल मेम्ब्रेन के साथ, जैसे ये मेम्ब्रेन था आपका, तो यहाँ सर्कल्स बनाए थे. अगर नहीं किए थे तो प्लीज कर लो इसको. दीज आर द रेस्पिरेटरी पिगमेंट्स और द रेस्पिरेटरी एंजाइम्स. ठीक है, तो ये रेस्पिरेशन में यानी एक्सचेंज ऑफ गैसेज में हेल्प करते हैं. जब गैसेस अंदर और बाहर जा रही है तो मीन साइटोप्लाज्म भी तो है और साइटोप्लाज्म मूविंग है ना. कोई भी चीज मूवमेंट दे रही है तो बीच बीच में से एयर्स भी तो, बीच में एयर प्रोड्यूस भी तो होगा ना, गैशियस कैविटी भी आएगी, तो दैट इज कॉल्ड एज अ गैस वैक्यूम. ठीक है, अब सिंपल सी एक एग्जाम्पल लो. जैसे आपने एक प्लेट के ऊपर अपना ऑयल डालो थोड़ा सा, ठीक है, एंड यू मूव इट, यू रोटेट इट थ्रू आउट, बार बार रोटेट करो, वो एक पैसेज बना लेगा, सिर्फ उसी से ही निकलता जाएगा, है ना. ऑयल जो होगा आप इस तरह से अगर रोटेट करोगे उसको, तो वो पैसेज सा एक बन जाएगा. ऑयल एवरी टाइम क्रिएट्स अ सेम पैसेज, वहीं से निकल के आगे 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 जा रहा है एंड इट इज क्रिएटिंग सर्टन कैविटीज. खाली जगह भी क्रिएट होती है उसमें, करके देखना. ठीक है, तो वो खाली जगह जो क्रिएट होती है, दैट आर ऑल द एरियाज वेयर देयर वॉज एयर इनिशियली एंड इट कुड नॉट जम्प ओवर द एयर. ठीक है, तो वो साइड से होकर निकल गया ऐसा. तो ऐसे यहाँ पे साइटोप्लाज्मिक मूवमेंट की वजह से, तो मूवमेंट जहां पे एयर होगा, गैशियस मटेरियल पड़ा होगा, तो साइटोप्लाज्मिक फ्लूइड साइड से होकर निकल जाएगा, इट विल नॉट जंप ओवर दैट. ठीक है, सो दिस वाज द प्रोकैरियोटिक सेल डन. एनी क्वेश्चंस फ्रॉम द प्रोकैरियोटिक सेल? एनीबडी एनीवन सिटिंग ऑनलाइन? एनी स्टूडेंट? ओके, नाउ द सेकेंड पार्ट ऑफ योर दिस चैप्टर, दैट इज अ यूकैरियोटिक सेल. Eukaryotic cell. The eukaryotic cell means that is the advanced cell. As in comparison to the prokaryote, these are the advanced cells. They have the complex organization. Here, their nucleus, the chromatin material, will also have the nuclear membrane around it. उसमें नहीं था, इसमें होगा. ठीक है, यूकैरियोट्स में हम ये सारी सेल ऑर्गेनेल्स भी पढ़ेंगे जो मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल्स हैं और जो कि प्रेजेंट है यहाँ पे
यूकैरियोटिक सेल्स भी जो एब्सेंट थी प्रोकैरियोट्स में, आपको एक वीडियो भी दिखाया था, उस वीडियो में भी आपने देखा होगा देयर वाज सेल ऑर्गेनेल्स, दे आर मेम्ब्रेन बाउंड साइट पे दिखाते थे ना, माइटोकॉन्ड्रिया ईआर गॉल्जी जैसा सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट नहीं है प्रोकैरियोट्स में, बट ऑल दोज आर प्रेजेंट हियर इन द यूकैरियोट्स, राइट? ऑलरेडी काइंड ऑफ द यू कैन से लेआउट आप लोग को पता है. वैसे यूकैरियोटिक सेल्स दो तरह के हैं, दैट आर द एनिमल सेल एंड द प्लांट सेल, एनिमल सेल एंड प्लांट सेल. अब अगर हम एनिमल और प्लांट सेल की बात करें तो यहाँ इनमें भी बहुत सारे डिफरेंसेस हैं. इनके अंदर भी कुछ एक ऑर्गेनेल्स जो प्लांट में मिलेंगी, कुछ एक एनिमल्स में नहीं मिलेंगी, कुछ जो एनिमल्स में मिलेंगी वो प्लांट में नहीं मिलेंगी, ठीक है. सेकेंडली आउटर कवरिंग की बात करें तो हेयर देयर आर टू आउटर कवरिंग्स, देयर इज ओनली वन आउटर कवरिंग, ठीक है. दैट वन आर नॉट हैविंग द फिक्स्ड शेप्स, दीज आर ऑलवेज हैविंग द फिक्स्ड शेप्स. प्लांट सेल्स की आगे की फर्दर ऑर्गेनाइजेशन वेरी सिंपल है क्योंकि इनको बहुत ज्यादा ऑर्गन्स ही बनाने. एनिमल्स की आगे की ऑर्गेनाइजेशन लेवल्स जो है वो बहुत ज्यादा कम्प्लेक्स है. क्यों? क्योंकि एनिमल्स को बहुत सारे ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम्स बनाने हैं, है ना. तो ये बेस करता है प्लांट और एनिमल सेल्स और यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक सेल्स के डिफरेंसेस हैं. तो यहाँ पे अभी हम स्टार्ट करते हैं विद द फर्स्ट ऑफ द पार्ट ऑफ दिस यूकैरियोटिक सेल, एंड दैट इज द सेल मेम्ब्रेन विच इज फाउंड इन बोथ प्लांट सेल एंड एनिमल सेल. दैट इज द सेल मेम्ब्रेन. व्हाट आर द अदर नेम्स ऑफ द सेल मेम्ब्रेन? इट इज द plasma membrane, we call it as plasma membrane, we also call it as plasma lemma, and especially if any cells are specific ones then we give them those names that are the, like sarcolemma is there for the muscle cells ke jo outer covering hoti hai, oolemma is there that is for the ova cells, jo specialized cells honge, different honge, unke liye alag alag naam de diye jate hain, but general terms used for the cell membrane are plasma membrane or the plasma lemma, right? Coming to the study of the structure of this cell membrane का जो structure है, ये structure जब identify करना है को, मतलब जो पढ़ने के लिए हमारे पास बातें आई, सबसे पहले तो देखो cell को study करना ही एक बहुत बड़ा एक target था लोगों के लिए जब उन्होंने cell के बारे में studies करनी शुरू करी, ठीक है. microscopes बने, आप लोगों को उसकी सारी history पता है, and Don von Leeuwenhoek was the first to create a वर्किंग टाइप ऑफ अ माइक्रोस्कोप, है ना. रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले कंपार्टमेंट्स देख लिए हुए थे, इन द कॉक्स स्लाइस में देख लिए हुए थे, फिर उन्होंने उनको कंपार्टमेंट्स का नाम दिया. बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बाद में इसके ऊपर सर्चेस करी, एंड दे फाउंड आउट दैट द सेल इज देयर विच आर फर्दर मेड अप ऑफ द स्मॉलर कंपार्टमेंट्स आर देयर, दे आर कॉल्ड एज द सेल्स, और सेल्स के अंदर भी बहुत सारी चीजें जो है वो धीरे धीरे फाइंड आउट होनी शुरू हो गई, ठीक है. जैसे न्यूक्लियस फाइंड आउट हुआ, ऑर्गेनेल्स फाइंड आउट हुई. अब एक तो चीज हमें लोकेट हो गई, ठीक है, सेल के अंदर, पर उसके अंदर के स्ट्रक्चर्स को भी आगे से उसकी किस किस चीजों के बने, मतलब आप ये देखो कि सिंपल इतना देखा कि सेल है और सेल की आउटर मेम्ब्रेन है, दिख रही है वो इजी, लेकिन उस मेम्ब्रेन में भी क्या कुछ है ये देखना वाज लिटरली अ बिग टास्क, है ना. पूरा सेल और सेल के उस छोटे से पार्ट में भी किस किस चीजों का बना है ये देखना वाज लिटरली अ बिग चैलेंज. एंड देन द स्टडी ऑफ दीज ऑर्गेनेल्स वाज मेड पॉसिबल बाय द इन्वेंशन ऑफ द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप्स, ठीक है. जो आप लैब्स में यूज करते हो दे आर द कंपाउंड माइक्रोस्कोप्स, लेकिन वहां पे स्टडी शुरू हुई इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप्स के साथ. तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप्स जो हैं, दे प्रोवाइडेड सर्टन माइक्रोग्राफ्स, माइक्रोग्राफ्स मतलब बम्बार्डमेंट ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स के साथ माइक्रोग्राफिक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन मिल जाता था. जैसे हमें, जैसे ये एक माइक्रोग्राफ है, आप देखना नेट पे आपको मिलेंगे माइक्रोग्राफ क्या होते हैं, आप देख सकते हैं वहां पे. तो ऐसे ऐसे ना डॉटेड सा ऐसा एक्सप्रेशन सा बन जाता था क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स बम्बार्ड कर रहे हैं ना, तो ऐसे ऐसे ऑर्गेनेली में आ गया कि दिस इज काइंड ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, है ना, तो ये इसका आउटर मेम्ब्रेन है, फिर ये अंदर की तरफ ऐसे ऐसे इमेजिनेशन आ गई. तो लोगों ने बाद में ढूंढा कि ये है क्या, ये किस किस चीजों का है. बहुत ज्यादा समय लगाने के बाद हमारे पास जो एक पूरा फुल डिटेल्ड स्ट्रक्चर्स हैं ऑर्गेनेल्स के वो बने, ठीक है. अब उनमें भी व्यूज हैं, ये तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप तो कब जाके हमारे पास आए, व्यूज हैं बहुत सारे लोगों के जिन्होंने हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो बताए. अब यहाँ पे सबसे पहले आता है स्ट्रक्चर ऑफ अ सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर जब लोगों ने देखा तो पहले तो यही पाया कि इट इज अ थ्री मेम्ब्रेन्ड काइंड ऑफ अ स्ट्रक्चर, ठीक है. बहुत लोगों ने बहुत सारे व्यूज दिए, लेकिन जो फाइनली मतलब जो एक्सेप्ट हुए, जिन्होंने थोड़ा सा हमें एग्जैक्ट थोड़ा से बारे में बताया कि वॉट इज द स्ट्रक्चर ऑफ द सेल मेम्ब्रेन,
तो दे फाउंड आउट फर्स्ट दैट इट इज द ट्राइलेमिनर स्ट्रक्चर काइंड ऑफ अ थिंग, तीन लेयर्स के जैसा स्ट्रक्चर है जिसमें ये सैंडविच लुक दे रहा है विद द टू डार्कर लेयर्स एंड इंटरमीडिएट लाइट लेयर. ठीक है, तो तीन बैंड्स है इसमें, दैट इज हैविंग द टू डार्क बैंड्स. पहला व्यू ऐसा था कि ये मतलब जो एक अच्छा वाला व्यू था, बाकी बहुत सारे व्यूज थे. यू कैन हैव अ क्लियर स्टडी फ्रॉम द इंटरनेट ऑल्सो इफ यू वॉन्ट दैट वॉट आर द वेरियस व्यूज फ्रॉम द स्टार्टिंग. ठीक है, बहुत सारे लोगों ने बहुत वर्कआउट किया इन चीजों के ऊपर. फर्स्टली प्रपोज्ड आइडिया विच लेड टू द रियल सेंस, इसका जो हमें स्ट्रक्चर समझाने के लिए एक स्ट्रक्चर मिला, दैट वॉज अ ट्राइलेमिनर स्ट्रक्चर. ट्राइलेमिनर स्ट्रक्चर ये कहता था कि तीन लेयर्स बनी है, डार्क लेयर्स और बीच में एक लाइट लेयर. ठीक है, दो डार्क बैंड है, बीच वाला लाइट बैंड है, तीन लेयर्स. ट्राई मीन्स तीन, लेमिनार मीन्स लेयर्स. ठीक है, लेयर्स, तीन लेयर्स का ये स्ट्रक्चर बना. और ये स्ट्रक्चर ऐसा सेल मेम्ब्रेन का है. ठीक है, फिर और लोगों ने उसके ऊपर बहुत सारे काम किए. फिर किसी ने बोला कि ये सैंडविच टाइप ऑफ लेयर है, जैसे दो ब्रेड स्लाइसिस के बीच में मटीरियल खाने पीने वाला होता है, तो वैसा ये है. ठीक है, तो उन्होंने ये हमें एक आइडिया दिया. फाइनली वी लेट टू हैव द क्लियर व्यू ऑफ दिस गिवन बाय सिंगर एंड निकल्सन, जिन्होंने इसका हमें एक फ्लूइड मोज़ेक मॉडल से हमें स्ट्रक्चर ऑफ द सेल मेम्ब्रेन जो है वो समझाया. दे सेड दैट दीज हैव द फॉस्फोलिपिड बायलेयर स्ट्रक्चर अकॉर्डिंग टू दिस मॉडल. फॉस्फोलिपिड बायलेयर स्ट्रक्चर है ये, एंड द मॉडल डिस्क्राइब्ड बाय सिंगर एंड निकल्सन. दिस वॉज अ मॉडल विच वॉज डिस्क्राइब्ड बाय सिंगर एंड निकल्सन, एंड द नेम ऑफ द मॉडल थ्रू विच दिस होल स्ट्रक्चर वॉज डिस्क्राइब टू अस, दैट वॉज अ फ्लूइड मोज़ेक मॉडल. फ्लूइड मोज़ेक मॉडल. नाउ द फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दैट further can be described as, just a second, okay, so this is now coming to the structure of the fluid mosaic model, that is the phospholipid bilayer structure. According to this structure, the cell membrane that comprises of the two layers of the lipid molecules. सबसे पहला fluid mosaic model में उन्होंने क्या बताया कि bilayer है lipids की, lipid bilayer. ठीक है, lipids की bilayer है. पर वो कैसे, लिपिड का एक मॉलिक्यूल अगर आप देखें तो दिस इज द वन मॉलिक्यूल ऑफ अ लिपिड. ठीक है, लिपिड मॉलिक्यूल्स स्ट्रक्चरली केमिकली हैविंग द हाइड्रोफिलिक टेल्स. दीज आर हाइड्रोफिलिक टेल्स. ये टर्म्स आप अपनी सॉरी हेड, दिस इज नॉट अ टेल, दिस इज अ हेड, हाइड्रोफिलिक हेड, बिकॉज दीज स्ट्रक्चर्स, दीज टर्म्स यू विल बी स्टडिंग इन द केमिस्ट्री ऑल्सो. So they are having hydrophilic head and two hydrophobic tails. These are the hydrophobic tails. As the name is saying, hydrophobic. Phobic का मतलब क्या होता है? Phobia, डर. किसका? Hydro का. Hydro means पानी. ठीक है, water का डर. तो water से डरती हैं ये tails. तो water को facing तो नहीं होंगी. अब आप सिंपल एक इमेजिन करो, एक सेल है. ठीक है, ये एक सेल है, सेल के ये चारों तरफ का एक सेल है, सेल के इधर फ्लूइड होगा, है ना, मेम्ब्रेन है, क्योंकि दूसरा सेल है, सेल मेम्ब्रेन बीच में कॉमन आ गई. इधर एक सेल है, इधर एक सेल है, इधर एक सेल है, इधर एक सेल, अंदर भी इसके फ्लूइड होगा, बाहर दूसरी तरफ भी एक सेल है, उधर भी फ्लूइड होगा, नीचे भी फ्लूइड होगा. तो सारी तरफ जब फ्लूइड है तो ये टेल्स किस तरह से पैक हो, ये बीच में बंद हो जाती है. इस तरह से अरेंज होती हैं कि दो लिपिड के मॉलिक्यूल्स इनको टेल्स को अंदर वाली साइड बंद करें, तभी तो उनकी कंडीशन फुलफिल होगी ना, फोबिक टेल्स हैं ये. अब ये पानी के कंटैक्ट में नहीं आई बिकॉज दे आर रिपेलिंग द वाटर, वाटर रेपेलेंट्स, है ना. फोबिक को हम क्या बोलते हैं, फोबिया, फोबिक टर्म्स जो होती हैं वाटर रेपेलेंट की तरह एक्ट करते हैं. ठीक है, हाइड्रोफिलिक जो होते हैं, फिलिक मीन्स वाटर लवर्स, दे विल बी towards the water, facing the water. ठीक है, so hydrophilic and hydrophobic. Hydrophobic tails, hydrophilic heads that forms the two layers that is facing one another, the two layers of the lipids like this, right? In between
देयर आर इन बिटवीन, बीच में क्या है, देयर आर सम स्पेशल bigger molecules that which are fixed as in the form of the channels or tunnels that which creates the tunnel proteins. ठीक है, अब क्योंकि पानी जो है water जैसी conduction जो है, क्योंकि across the movement भी तो होनी है cell membrane के across. अब ये तो चीजें पानी को भेज नहीं सकती क्योंकि ये तो phobic है, तो nature ने क्या किया, बीच में special molecules proteins के fix कर दिए जो conductions में help करेंगे, मतलब materials को pass on करवाने में help करेंगे. ठीक है, एंड देन अगेन कॉन्टिन्यूइंग द लेयर ऑफ दिस दैट इज अ लिपिड बाई लेयर, फिर से वापस वही. तो ये क्या है, बीच बीच में ऐसे प्रोटीन्स के कुछ एक स्ट्रक्चर्स हैं जो बीच बीच में प्रेजेंट हैं. ऑल्सो अलॉन्ग विद दिस देयर आर ऑल्सो द स्ट्रक्चर्स लाइक कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल जैसा स्ट्रक्चर भी इनसाइड द मेम्ब्रेन इसके साथ एसोसिएटेड है. जैसे अब ये लेयर्स हैं, ठीक है, एंड ऐसे ही बीच में कोलेस्ट्रॉल का मॉलिक्यूल पड़ा है बीच में. ठीक है, दिस इज अ कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल दैट इज एसोसिएटेड विद द लिपिड बायलेयर अगेन, बिकॉज कोलेस्ट्रॉल इज व्हाट, अ काइंड ऑफ द फैटी मॉलिक्यूल, ऑयली, है ना, ऑयल फैट दैट रिप्रेजेंट्स द ऑयल्स ऑफ द फैट्स, है ना. तो कोलेस्ट्रॉल भी रिपेल करता है पानी को, तो इसलिए दैट कैन ऑल्सो बी प्रेजेंट इन बिटवीन the whole channel like this. ठीक है, continuous further. Two layers done, phospholipid. अब यहाँ पे हमने सिर्फ इतना किया अभी तक, lipid bilayer बनाई, है ना. Phospho stands for proteins. Two types of the proteins are there. One towards the outer side of the cell. जैसे ये cell मैंने बोला था, इस cell का inner side तो ये होगा, outer side ये बाहर वाली side होगी, है ना. तो इस cell की बाहर वाली side, जैसे ये cell membrane है, ये इसका अंदर साइड है, ये इसका बाहर साइड है, तो बाहर वाली साइड पे भी ऐसे जो डार्क बैंड्स नजर आ रहे थे वो इन बड़े मॉलिक्यूल्स ऑफ प्रोटीन्स की वजह से थे. ठीक है, सो टुवर्ड्स द आउटर एज वेल एज टुवर्ड्स द इनर साइड देयर वर द टू बिग बैंड्स, यू कैन से डार्कली स्टेन्ड बाय द हैवी मॉलिक्यूल्स दैट ऑफ द प्रोटीन, दे आर एसोसिएटेड, वन टुवर्ड्स द आउटर साइड, one towards the inner side. These are called as towards the outer side. आप किसी भी side को outer और inner लिख सकते हो, but outer sides की तरफ जो है they are called as external or extrinsic proteins. External or extrinsic proteins. And the one towards the inner side they are called as internal or intrinsic proteins. Internal or intrinsic proteins. The one which forms a channel, they are called as tunnel proteins. And the two layers formed of the lipid molecules. Along with the outer boundary, along with the cholesterol molecules, ye cholesterol bhi label karta hu beech mein. These are cholesterol molecules. Along with this, there are also the association of certain sugars or the carbohydrates. ठीक है, they are also associated towards the outer end. So these are the sugar molecules or the chains of the sugar that which are created like this, right? On the surface, they are also having the sugar molecules or the integral proteins that which makes up the outer boundary or a structure of this. सेल मेम्ब्रेन. ठीक है, सो ऐसे कहीं पे भी आप इसकी चेन्स बना सकते हैं. दीज आर द इंटेग्रल प्रोटीन्स, दे कैन बी प्रेजेंट एज सच ऑन द स्ट्रक्चर, कैसे भी बना सकते हो, लेबल देम एज द इंटेग्रल प्रोटीन्स, इंटेग्रल प्रोटीन्स दैट विच मेक्स अप द होल स्ट्रक्चर ऑफ द सेल मेम्ब्रेन टुवर्ड्स द आउटर साइड. ठीक है, दिस इज द शुगर्स or the carbohydrates. Clear? Done. Now through this particular cell membrane, because iska jo ek main function hai, that is along with providing the shape to the cell, ye to hai ye, ki jaisa cell membrane ka arrangement hoga waise hi shape hoga. Theek hai, it also provides the protection to the inner parts, wo functions mein aata hai.
प्लस इसका तीसरा एक जो मेन फंक्शन है दैट इज इट हेल्प्स इन द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द मटेरियल्स फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड और इनसाइड टू आउटसाइड, ठीक है, दैट इज अ कंडक्शन. बट द कंडक्शन ऑफ द मटेरियल्स दैट इज नॉट फुली परमिएबल, इट इज सिलेक्टिवली परमिएबल. मतलब क्या कहने का, एक तो इसका सिलेक्टिवली परमिएबल का मतलब है कि कुछ मटेरियल्स विच आर नॉट हार्मफुल टू द सेल दे विल बी ओनली पासिंग इन टू द सेल. This membrane selects those material. How it selects it? Selection कैसे करती है? That is because of the ionic nature of the things which are associated. ठीक है, यहाँ पे इसके membrane में जैसे मैंने ये एक tunnel protein एक general नाम दे दिया, ऐसा ही यहाँ पे proteinaceous molecules, carrier molecules भी present होते हैं. ठीक है, यहाँ पे आप लोगों ने transportation in plants ही पढ़ा, नहीं तो वहां पे proper उसका explanation दिया हुआ है how the various methods of transportation are taking place across the cell membrane. ठीक है, अब यहाँ पे इस केस में क्या है कि देयर आर सर्टन केमिकल गेट्स. ठीक है, गेट्स होते हैं आयनिक गेट्स, जैसे हो गए लेट्स से पॉजिटिवली चार्ज गेट्स हैं, कैटायनिक गेट्स. ठीक है, कैटायंस के हैं बने हुए, पॉजिटिवली चार्ज गेट्स हैं. जब कोई मटेरियल आएगा पॉजिटिव वाला, वो क्या करेगा, अट्रैक्ट हो जाएगा, वो अंदर नहीं जा पाएगा, नहीं ना गया, वो यहीं पर रुक गया. अब उसके बाद अगर कोई नेगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल्स आते हैं एंड दे आर अलाउड टू गो इन, इनसाइड जाना, तो क्या करेंगे वो नेगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल्स, दे विल रिपेल दिस, द गेट्स ओपन एंड द मॉलिक्यूल्स पास. ठीक है, समटाइम्स देयर आर द करियर मॉलिक्यूल्स. करियर मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, वो पकड़ लेते हैं. ठीक है, दे मेक अ होल्ड ऑफ दोज मॉलिक्यूल्स एंड देन दे ओपन इट टुवर्ड्स द इनर साइड एंड रिलीज इट. ठीक है, इस तरह से बाहर से पकड़ा मॉलिक्यूल अंदर वाली साइड पे ट्रांसफॉर्म होके अंदर फेंक देने वो मॉलिक्यूल्स. तो ये क्या है, ये कंडक्शन है, ये ट्रांसपोर्टेशन है. बट दोज ट्रांसपोर्टेशन आर accordingly they will be always selectively permeable. हर चीज अंदर नहीं जाएगी, कुछ selected चीजें ही अंदर जाएंगी. ठीक है, I'll explain these methods also. You have four I guess explained here, active and passive transportation or conduction. Secondly you have diffusion and osmosis. ठीक है, facilitated diffusion भी है, वो मैं आपको कल समझाऊंगी next period. ठीक है, we'll do those methods tomorrow, right? Any questions if you have you can please tell me.